खामगाव येथील दुर्गाशक्ती फ्रुट्स प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनीमध्ये वेल्डिंगचं काम सुरू असताना बॉयलरचा अचानक स्फोट झाला। या स्फोटात 2 कामगारांचा मृत्यू झाला आहे। ही घटना मंगळवारी सायंकाळी 6:30च्या दरम्यान घडली। शेख मुशीर शेख हनीफ व शेख इसराल शेख अब्रार अशी मृत कामगारांची नावं आहेत। खामगाव येथील राष्ट्रीय महामार्ग क्रमांक 6 वर ऋषी संकुलाजवळ सुरेखा यांची दुर्गाशक्ती ऑइल मिल आहे। या मिलमध्ये बॉयलरवर वेल्डिंगचं काम सुरू होतं। बॉयलरमध्ये गॅस जमा झाल्यानं अचानक गॅसचा स्फोट झाला। स्फोटात 4 कामगार गंभीररीत्या भाजले गेले। यातील 2 जण मृत झाले तर अन्य 2 जखमींवर उपचार सुरू आहेत। दरम्यान मिल मालकानं व प्रशासनानं मृतकांच्या कुटुंबियांना आर्थिक मोबदला देण्याची मागणी करण्यात आली आहे। आंदोलनाचा इशाराही देण्यात आला आहे। घटनेच्या निषेधार्थ बुधवारी मुस्लिम समाज बांधवांनी मस्तान चौक परिसरात स्वयंस्फूर्तीने बंद पाळला। कल शाम 6:30 बजे दुर्गा शक्ति फूड्स प्राइवेट लिमिटेड में जो हादसा हुआ है उसमें 2 बच्चों की जानें गई है और हम ये चाहते हैं कि प्रशासन की ओर से जो है तो इनको मुआवजा दिया जाए। हमारी ये डिमांड है, हमारी ये मांग है कि दुर्गा शक्ति की ओर से भी इनको कुछ ना कुछ सहायता दी जाए। ये गरीब परिवार के लोग थे और बहुत मेहनती लोग थे। इन्होंने मेहनत करते करते अपनी जान गंवाई है दुर्गा शक्ति फूड्स प्राइवेट लिमिटेड में काम करते समय। जो घटना दुर्गा शक्ति मिल में हुई है उसका हम पूरा दिल से निषेध करते हैं और वो घटना के लिए सरकार की तरफ से ऐसी मांग है हमारी कि सरकार ने इन दोनों परिवारों को ज़्यादा से ज़्यादा इमदाद करना, ज़्यादा से ज़्यादा इनकी मदद करना और दुर्गा शक्ति वाले से भी हम एक गुजारिश करते हैं आपके चैनल के माध्यम के दुर्गा शक्ति वाले ने भी इनके घरों पे आके इनकी मदद करना चाहिए।